Hello my dear students, welcome to your science class. This is part 4 for you, and in this particular part we are going to discuss in detail about sexual reproduction in plants. So before discussing sexual reproduction in plants, we need to know about flower parts. So in previous chapters you are very much aware that what actually the flower contains. But now we are going to discuss again that there are two types of parts in a flower. One is essential part and another one is non-essential parts. The parts which are used in sexual reproduction, that are known as essential parts. And the parts which are not used in sexual reproduction directly, so they are known as non-essential part, even though they are helpful in reproduction, but they are not actually, if they are not present, so reproduction will take place. Okay, so what are the essential parts? The essential parts are, that is carpel and stamen. So these are the two main essential parts. In the carpel, stigma, style, ovary and ovule are present. In the stamen part, anther and filament. So these are essential parts. What are the non-essential parts? Like sepals, petals. These two things are considered as non-essential, but they are helpful in pollination. These petals are responsible for attracting the insects when it is going to be a insect pollination, or pollination by the help of insects. Okay, so what are the major parts? Again, let's have a look. So this is the receptacle. This particular part is ovary. Inside ovary, ovule is there. This one is style, and this uppermost part is stigma. So stigma is joined to the ovary with the help of style. So all together, stigma, style, ovary, all together are known as carpel. This is anther. Inside that anther, pollen grains are present, and this is joined with the help of filament. So anther plus filament is known as stamen. Okay, so petals and sepals are another parts of a flower. Okay, so let's go in detail. What is sexual reproduction? The flower of a part are its reproductive organs that participate in sexual reproduction process. The male reproductive part of a plant are called stamen, as I've told you. The female reproductive part of a plant are called pistil. So stamen and pistil are the male and female reproductive parts. So some flower contain both stamen and pistil and are called bisexual plants. All flowers, all those flowers which are having male and female parts together, so they are known as bisexual flower. Examples are lily, rose, brinjal, hibiscus, petunia and mustard, and there are many more. Okay, and there are some flower that contain either stamen or pistil and hence called unisexual flower. तो ऐसे फूल जिसमें मेल और फीमेल दोनों पार्ट्स पाए जाते हैं वो बाइसेक्चुअल कहे जाते हैं, और ऐसे सारे फूल, ऐसे सारे फ्लावर जिसमें केवल मेल पार्ट या केवल फीमेल पार्ट पाया जाता है उसे यूनिसेक्चुअल फ्लावर्स कहते हैं. तो यूनिसेक्चुअल फ्लावर्स कौन कौन से हैं? पपाया, वाटरमेलन, कुकुम्बर, कोकोनट एट्सेट्रा. सो दीज आर यूनिसेक्चुअल फ्लावर्स. ओके, तो नाउ वी विल सी that parts which are essential for the pollination, essential for sexual reproduction. So this is male reproductive part. This is stamen. So if you cut this part, anther, if you cut, you will find that pollen grains are there inside. Okay, sometimes it is attached to the surface also. So this anther and filament together makes the stamen. The new plant produced contain the characteristics of both plants that participate in sexual reproduction. जो पौधा sexual reproduction से बनता है उसकी quality, उसकी characteristics उसके mother and father, मतलब male और female parts से, parents से
मिलती है. ओके, सो द स्टेमन कंसिस्ट ऑफ एंथर दैट हैज़ पॉलन ग्रेन, मैंने अभी बताया आपको. सो दीज ग्रेन्स प्रोड्यूस मेल गैमेट्स, तो पॉलन ग्रेन्स क्या होते हैं, मेल गैमेट्स को प्रोड्यूस करते हैं. ओके, एंड द पिस्टिल कंसिस्ट ऑफ थ्री पार्ट्स, हियर इट इज विजिबल, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी. ओके, सो स्टिग्मा इज अ स्टिकी सरफेस वेयर पॉलन ग्रेन्स गेट अटैच्ड. जब पॉलन ग्रेन्स आते हैं, यहाँ पे गम जैसा, ग्लू जैसा मटेरियल होता है जो ये पौधा सिक्रीट करता है, फ्लावर सिक्रीट करता है. कोई भी स्टेमन यहाँ आता है और यहाँ, सॉरी, पॉलन ग्रेन आता है और चिपक जाता है. आफ्टर दैट इट ग्रोज एंड गोज इनसाइड विद द हेल्प ऑफ स्टाइल एंड हियर इट कम्स टू द ओवरी एंड इट इज नाउ, आफ्टर दैट इट फ्यूजेस विद द ओव्यूल्स. तो अभी हम देखेंगे उसमें कि क्या होता है. सो एक्चुअली व्हाट आर द गैमेट्स, व्हाई वी आर टॉकिंग अबाउट मेल गैमेट एंड फीमेल गैमेट, तो ये गैमेट्स होते क्या हैं. सो गैमेट्स आर नथिंग बट एन ऑर्गेनिजम्स रिप्रोडक्टिव सेल्स. ओके, सो रिप्रोडक्टिव सेल्स ऑफ एन ऑर्गेनिज्म इज गैमेट. ओके, सो दे आर ऑल्सो रेफर्ड एज सेक्स सेल्स. ओके, सेक्स सेल्स ऑल्सो. सो एनिमल्स मीन्स वो क्या बोलते हैं, इन एनिमल्स फीमेल गैमिट्स आर कॉल्ड ओवा आर एग सेल्स एंड द मेल गैमिट्स आर कॉल्ड स्पर्म. ओके, सो इफ यू टॉक अबाउट एनिमल इंक्लूडिंग ह्यूमन्स ऑल्सो, द मेल गैमिट इज स्पर्म एंड फीमेल गैमिट इज एग आर ओवा. सो गैमिट्स आर हैप्लॉयड सेल. ओके, हैप्लॉयड सेल्स मीन्स सिंगल क्रोमोसोम का जो नंबर होता है वो हैप्लॉयड, मतलब सिंगल. ओके, एंड ईच सेल कैरीज ओनली वन कॉपी ऑफ ईच क्रोमोसोम, यही बता रहा था हैप्लॉयड का मतलब वन कॉपी ऑफ क्रोमोसोम. ओके, एंड प्लांट्स विच प्रोड्यूस सेक्चुअली आल्सो हैव गैमेट्स. तो एनिमल्स के बारे में देख लिया कि स्पर्म और ओवा पाए जाते हैं, प्लांट्स में भी होते हैं. तो उनको क्या बोलते हैं, व्हेन मैच्योर द हैप्लॉयड ओव्यूल प्रोड्यूसेस द फीमेल गैमेट विच आर रेडी फॉर द फर्टिलाइजेशन. पॉलन ग्रेन्स जो होते हैं वो मेल गैमेट्स प्रोड्यूस करते हैं एंड ओव्यूल्स जो होते हैं वो फीमेल गैमेट्स. ओके, द मेल हैप्लॉयड इज पॉलन एंड इज प्रोड्यूस्ड बाय द एंथर. व्हेन द पॉलन लैंड्स ऑन अ मैच्योर स्टिग्मा ऑफ अ फ्लावर, इट ग्रोज अ पॉलन ट्यूब डाउन इंटू द फ्लावर. कहाँ जाता है, ओव्यूल्स के पास जाता है. तो पॉलन ग्रेन से जो पॉलन निकलता है, एंथर से जो पॉलन निकलता है वो मेल गैमेट को रिप्रेजेंट करता है और ओवरी में जो ओव्यूल्स होता है वो फीमेल गैमेट को रिप्रेजेंट करता है एंड व्हेन दे मिक्सेस टुगेदर दैट इज नोन एज फर्टिलाइजेशन. ओके, तो हाउ अ मेल गैमेट रीच द फीमेल गैमेट इन अ प्लांट, कैसे पहुंचता है. द मेल गैमेट एंड फीमेल गैमेट फ्यूज एंड फॉर्म अ जायगोट, जब ये मिलते हैं तो जायगोट बनता है. द मेल गैमेट रीच द फीमेल गैमेट बाय द प्रोसेस ऑफ पॉलिनेशन, पॉलिनेशन के प्रोसेस से मेल गैमेट जो होता है वो फीमेल गैमेट के यहाँ पहुंचता है. मतलब जो आपका पॉलन ग्रेन होता है वो स्टिग्मा तक कैसे पहुँचेगा, पॉलिनेशन की मदद से. And the pollen grains have a tough covering which allows them in surviving the different climatic conditions. Pollen grain की जो ऊपर की cover होती है वो उसको इस योग्य बनाती है कि वो disintegrate ना हो, ख़राब ना हो और वो अच्छे से fertilization के process को complete कर पाए. Suppose there is adverse condition, then it can survive. क्यों, क्योंकि उसके जो ऊपरी outer covering होती है वो उसमें मदद करती है. ओके, तो आगे हम देखेंगे कि हाउ पॉलिनेशन टेक्स प्लेस. सो ड्यू टू द लाइट वेट, विंड्स एंड वाटर ऑफन कैरी देम अवे टू डिफरेंट प्लांट्स. तो पॉलिनेशन कैसे हो सकता है, विंड से भी हो सकता है, वाटर से भी हो सकता है, इंसेक्ट से भी हो सकता है, तो बहुत सारे माध्यम है. और ऐसा क्यों हो पाता है, बिकॉज पॉलन ग्रेन्स आर लाइट इन वेट, सो दे कैन ट्रेवल विद द हेल्प ऑफ विंड, वाटर एंड इंसेक्ट्स. ओके, सो समटाइम पॉलन ग्रेन्स ऑल्सो गेट अटैच टू द इंसेक्ट्स विच कैरी देम टू डिफरेंट फ्लावर्स. अभी मैंने बताया इंसेक्ट्स के मदद से भी पॉलिनेशन होता है, वो चिपक जाते हैं उनके बॉडी में और जब जाके ये दूसरे फ्लावर पे बैठते हैं तो वहाँ उस फ्लावर के स्टिग्मा पे जो ये पॉलन ग्रेन होते हैं जाके अटैच हो जाते हैं एंड दैट हेल्प्स इन फर्टिलाइजेशन. ओके, सो दिस प्रोसेस ऑफ ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन्स फ्रॉम वन स्टिग्मा टू द अनदर
इज कॉल्ड पॉलिनेशन। यही जानना है। सपोज आपसे कोई पूछता है कि व्हाट इज पॉलिनेशन, तो आप क्या बताएंगे, द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन्स फ्रॉम वन स्टिग्मा टू द एनदर, वन स्टिग्मा टू द एनदर इज कॉल्ड पॉलिनेशन। इट इज नॉट स्टिग्मा, वन स्टिग्मा, दिस इज नॉट करेक्ट। क्या करेक्ट होगा अभी मैं आपको बता रहा हूँ दूसरे वीडियो में। द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन्स फ्रॉम एंथर टू द स्टिग्मा, फ्रॉम एंथर टू द स्टिग्मा इज नोन एज, इसमें यहाँ गलत हो गया है, फ्रॉम क्या लिखेंगे, फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा, स्टिग्मा, ओके। तो अभी हम लोग पॉलिनेशन के बारे में डिटेल में देखेंगे दूसरे वाले वीडियो में, ओके। सो तब तक के लिए अभी आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।